अभी आप देख रहे हैं बीबीसी आप तक व बीएनपी न्यूज। मोनिका कुमारी से सुने समाचार। ऐसी आवाज आपने कभी नहीं सुनी होगी। लालू प्रसाद यादव, आनंद मोहन, मनोज तिवारी सहित कई हस्तियों की आवाज सुनाया अमित सावरिया ने। भोजपुरी संगीत जगत के चर्चित सिंगर अमित सावरिया से हुई सीधी बात। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव, भोजपुरी सिनेमा जगत के चर्चित अभिनेता व भाजपा सांसद मनोज तिवारी, भोजपुरी सिनेमा जगत के चर्चित हास्य कलाकार आनंद मोहन सहित कई बड़े कलाकारों की आवाज हुबहू निकाल कर सुनाई। इस तरह की आवाज निकाल कर सुनाने के बाद लोगों के होश उड़ गए। सेम टू सेम वही आवाज के साथ सुनाया। चर्चित सिंगर अमित सावरिया ने अपनी आवाज में कई दिग्गज कलाकारों की आवाज सुनाई है। इस संबंध में हमारे चैनल हेड राजू कुमार सोनी के द्वारा सीधी बातचीत हुई और क्या कहे चर्चित सिंगर अमित सावरिया, आइए सुनते हैं उन्हीं की जुबानी। मरे बूढ़ी मार मुदाई का कहता दी हमरा के मरे बूढ़ी। अरे सुन न है आवा ना तनका बीड़ी डाला के लिया दो लगी हमरा के मौत कोई हाथ जोड़ जाले हमरा से लौकबे ना करले। अरे लाइटरवा रखले बनी लाइटरवा से बाढ़ के बीड़िया लिया दो। मरे हमरे बिहार वासियों, मैं लालू प्रसाद यादव आप सबों से जो है हाथ जोड़कर विनती करता हूँ कि आप लोग भी भोजपुरी गाना को सुनिए और जितने भी गाने गाने वाले हमारे नवयुवक हैं उन लोगों से मेरा आग्रह निवेदन है कि आप लोग जो है अश्लील को छोड़ दीजिए और अच्छा गाना गाइए। सबसे पहले अमित जी सर, आपका हम बहुत तरह के स्टेज शो भी देखे हुए हैं और स्टेज शो के दौरान अब लालू प्रसाद यादव सहित अन्य जो राजनीतिक दल के नेता है या अभिनेता, इनके भी आवाज़ आप निकालते हैं। जी हाँ, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। मैं मनोज तिवारी जी का बहुत बड़ा फ़ैन रहा हूँ और मैं उनका नकल करता हूँ, उनकी आवाज़ भी निकालता हूँ। अच्छा, कुछ आवाज़ निकाल कर हमारे दर्शकों को सुनाइए। अभी मैं मनोज तिवारी जी की आवाज़ में कुछ शब्द गाना चाहता हूँ। मेरे गुड़िया के पापा घर के, अरे गुड़िया के पापा घर के चिंता भुला दा। अरे भारत के बेटा हुआ उनके बताई दा। भारत के बेटा हुआ उनके बताई दा। दुश्मन के छाती में तिरंगा धसा दा। भारत के बेटा हुआ उनके बताई दा। भारत के बेटा हुआ उनके बताई दा। अच्छा, एक राजनीतिक दल के चर्चित चेहरा है लालू प्रसाद यादव, इनका भी थोड़ा आवाज़ सुनाए। इनका तो काफ़ी आप बेहतरीन आवाज़ निकालते हैं। बिल्कुल, लालू चाचा जी को कौन भूल सकता है। और समझिए कि मैं भगवान से कोटि कोटि नमन करता हूँ कि वो स्वस्थ रहें। लालू जी का भी मैं नकल करता हूँ। मरे हमरे बिहार वासियों, मैं लालू प्रसाद यादव आप सबों से जो है हाथ जोड़कर विनती करता हूँ कि आप लोग भी भोजपुरी गाना को सुनिए और जितने भी गाने गाने वाले हमारे नवयुवक हैं उन लोगों से मेरा आग्रह निवेदन है कि आप लोग जो है अश्लील को छोड़ दीजिए और अच्छा गाना गाइए। बहुत ही शानदार आपने आवाज़ निकाला। हमको भरोसे नहीं है कि आप निकाल रहे, लग रहा है लालू जी हमारे बगल में बैठे हुए हैं। इस तरह से आवाज़ ज़्यादा, खास करके एक चर्चित चेहरा थे राजू श्रीवास्तव जी, जिनका हम काफ़ी मैकिंग सुनते थे और आज आपसे मिलकर इस तरह के आवाज़ सुनकर मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और भी किसी अन्य कलाकार की आवाज़ निकालते हैं तो थोड़ा सुनाइए। बिल्कुल, हमारे आनंद मोहन जी हैं जो भोजपुरी के, उनका चर्चित है कि वो बुढ़वा बुढ़िया का आवाज़ बहुत अच्छा बोलते हैं। उनका भी आवाज़ है। मरे बूढ़ी मार मुदाई का कहता दी हमरा के मरे बूढ़ी। अरे सुन न है आवा ना तनका बीड़ी डाला के लिया दो
ताकि हमरा के मौत कोई हाथ जोड़ जाले हमरा से लौकबे ना करले। हा अरे लाइटरवा रखले बनी, लाइटरवा से बार के बिड़िया लिया दो। हो बहुत ही शानदार। चलिए इसी तरह से आप लोग इनको भी प्यार दुलार दीजिए ताकि और बेहतर से बेहतर गाना के अलावे अन्य प्रस्तुति करते रहे। धन्यवाद बीबीसी आप तक में समय देने के लिए। अमित जी सर आपको बहुत बहुत धन्यवाद। बीबीसी आप तक न्यूज़ को भी मैं सलाम करता हूं और कोशिश करता हूं कि जिस तरह से आप लोग हमारे जैसे कलाकार को मौका देते हैं कहीं, वैसा ही मैं चाहूँगा कि इस चैनल को मतलब और आगे बढ़ता रहे और नाम होता रहे। धन्यवाद।